फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि तजर्बा हमने बिल्कुल कामयाब अच्छे से मुकम्मल कंप्लीट कर लिया है। ब्लिनो मोटर जो है वो पंप को चला रही है, साथ में स्टार्टर भी चल रही है और ये जो हमारा 100 वाट का बल्ब है बिल्कुल बेहतरीन चल रहा है। अभी ये ले, ठीक है। तो फ्रेंड्स जब हम इस्त्री को ऑन करेंगे तो जो बल्ब है उसकी रोशनी कम होगी। अभी बल्ब बिल्कुल कम हो गया है लेकिन चल फिर भी रहा है। अभी फुल हो गया। इसकी बात करें तो बिल्कुल ये ठीक चलता है, इसके ऊपर बल्ब जो है वो कम नहीं होता।